صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليه يا رسول الله معزز محترم حاضرین سامعین ساڈے بھائی صاحب جڑے نے وہ فوت ہو گئے نے انہاں دی اسال ثواب دی دعا واسطے اسی سارے اکٹھے ہوئے ہیں ساڈا مقصد انہاں دی بخشش واسطے دعا کرنا اللہ دا حکم بھی ہے حضور دی سنت بھی ہے کہ اپنے مرحومین واسطے دعا کروا تو دعا تو پہلے مناسب موقع اور مناسب وقت کے اندر اہل خانہ نے یہ پسند کیتا لواح پیر نے کہ تھوڑی دیر بھی تبلیغ ہو جائے تو اس اعتبار نال چند گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کریں گے ویسے رمضان المبارک ہو جاؤ بندہ ناجی شوگر دا پیشنٹ بھی ہے مریض بھی ہے تو میں نکلتا تو نہیں لیکن حاجی ارشاد صاحب بڑے ساڈے پیارے نے انہوں نے بڑا اصرار فرمایا فاروق سپاہی صاحب میں آپ کی خدمت حاضر ہوں اللہ کریم میری آپ سب کی حاضری قبول فرما کے ساری مرحوم عزیز کی بخشش فرما قرآن کریم کی ایک آیا مبارکہ میں پڑھی ہے اپنے سامنے سے چاہواں گا کہ آپ اس کی تفسیر اور تشریح توجہ نال سنو نہ کوئی سبحان اللہ تب کیا کو زور نال کہو نہ کہنا مجھے پیسے دیو نہ کہنا اٹھو نہ کہنا میں صرف ایک عرض کرنا کہ اللہ دے قرآن دا جو میسج پیغام ہے اس نو دھیان نال سمجھنا چاہیے کوئی بندہ پیغام بھیجے تو اس نو سننا چاہیے کہ میرا دوست میرا عزیز انہوں میں ہوئے خط بھیجے ہے پیغام بھیجے ہے میسج بھیجے ہے اس کو غور نہ سننا چاہیے تو جب پیغام تے خالق کی طرف ہوئے جس خالق نے تو پیدا کیتا ہے جہدے کول تسی پھر لوٹ کے جانا چاہتے تو اس پیغام کو زیادہ اہمیت دینی چاہیے زیادہ غور نہ سننا چاہیے اور سمجھنا چاہیے اللہ فرماتے ہیں انسان منہا خلقناکو یہ مٹی ہے خاک اس سے میں نے تمہیں خلق کیا ہے منہا خلقناکو وفیہا نعیدکم اس مٹی میں پھر تم لوٹائے جاؤ پھر مٹی میں آؤ ومنہا نخرجکم تارتن اخرا اور پھر حشر کے دن دوسری مرتبہ پھر اٹھائے جاؤ اللہ تعالیٰ نے ترے پروسیس بیان کیا ایک پہلے نہیں سا مٹی چ اٹھائے گئے ہیں پھر مٹی چ لوٹائے جاؤں گے پھر مٹی چ اٹھائے جاؤں گے یہ جڑا ساڈا بھائی جی دا ختم ہے وہ دوسرے حصے چلا گیا اٹھایا گیا لوٹایا گیا پھر اٹھایا جائے گا وہ اکٹھے ہو گئے اس کو اللہ نے ایک اور مقام پہ بیان کیا اور ارشاد فرمایا کئی فتح فرو نبی اللہ کن تم اموات تم اللہ سے انکار کیسے کرتے ہو
तुम अल्लाह से कैसे भागते हो, तुम नहीं थे, मैंने तुम्हें खल्क किया। अहयाकुम, तुम्हें जिंदगी दी, सुम्मा युमीतुकुम, फिर तुम्हें मौत दूंगा, सुम्मा युहयीकुम, फिर दोबारा जिंदा करूंगा, सुम्मा इलैहि तुरजऊन, फिर तुम अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाओगे। तो तीन जगह थे इंसान की, तीन हालत, पहले पैदा होता है मट्टी, फिर जाता है मट्टी, फिर उठाया जाए, और वो दिन हशर का दिन। अल्लाह ने इंसान को सब तो बेहतरीन मखलूक बनाया, सब तो ज्यादा क्वालिटियां बेच रखे, सिर्फ इंसान है जिस बारे अल्लाह फरमाए तबारक अल्लाह अहसन अल-खालिकी। इंसान के बारे अल्लाह फरमाए इन्ना खलकना इंसान, मैं इंसान को खल्क किया है, और खुद अल्लाह फरमाते लकद खलकना इंसान फी अहसन तकवीम, मैं सब तो बेहतरीन तकवीम नाल इंसान बनाया। उसकी दलील सारी कायनात को अल्लाह ने अमरे कोन नाल बनाया, इंसान को दस्त कुदरत नाल बनाया, इंसान को यह शर्फ हासिल है कि इसको अल्लाह ने अपने दस्त कुदरत नाल बनाया, बाकी चीजों को अल्लाह अपने दस्त कुदरत नाल नहीं अमर किया, बन जाओ तो बन गई। इंसान का शर्फ है कि इसको अल्लाह ताला ने मुक्त बनाया अपने दस्त कुदरत नाल, और फिर बनाया ऐसा है। मैं उस थां पे आ रहा हूं लेकिन कुछ समझा के आना चाह रहा हूं। अल्लाह ने पहले फरिश्ते बनाए, इंसान तो पहले फरिश्ते बन चुके थे, लेकिन फरिश्तों में अल्लाह ने नफ्स नहीं लगाया। नफ्स ख्वाहिशात पैदा कर दिया, सही भी तो गलत, ख्वाहिशा पैदा करना नफ्स का काम है। وَنَفْسٍ لَمَا صَبَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، یہ اچھیاں گلاں بھی قبول کردا ہے، بُرییاں بھی قبول کردا ہے۔ یہ دیکھیں چیز موجود ہے نفس کے اندر، اصلاحیت ہے کہ اچھائی بھی قبول کر لیندا ہے، برائی بھی قبول کر، بری میں بولے جو بہ جائے تو اس پاس سے مائل ہو جاندا ہے، چنگی جو بہ جائے تو تے ڈر۔ تائیں نفس نو ڈنگر نال صوفیاں تشبیہ دی، ٹھیک ہے جانور دی طرح، अगर यदा कोई अद फद ले तो फिर पीछे सीधा टूटता रहा है, कभी आवारा हो तो कभी ऐस बेड़ी तुर जा, कभी ऐस बेड़ी तुर जा, नफ्स की मिसाल है। अल्लाह फरमा दे मुझे नफ्स की कसम है और उसकी कसम है जिसने नफ्स को सीधा किया। फअलहमहा फुजूरहा वतक्वाहा, हमने नफ्स में बुराई और अच्छाई की सलाहियत को कबूल करने का इल्हाम कर दिया, इसमें यह वस्फ डाल दिया है कि यह अच्छाई और बुराई को कबूल कर लेता है। तो नफ्स अल्लाह ने फरिश्तों में चलाया ही, उन अकल का नूर दिता है, नफ्स नहीं दिता, लिहाजा वो गुनाह कर ही नहीं सकते क्योंकि गुनाह वाल तो ले जाना सी नफ्स। बाकी जानवर जड़े बनाए इंसाना तो इलावा जो जानवर ने घोड़े बकरिया वगैरह जी तरह, इन्होंने अल्लाह ने अकल नहीं दिता, नफ्स दिता है। तो फरिश्तों को नफ्स नहीं अकल है, बाकी जितनी मखलूक है उन्होंने को नफ्स है अकल नहीं। जब इंसान बनाया तो अल्लाह ने दोनों चीजों में रख लिया, नफ्स भी और अकल भी, फर्क की है। जिन्होंने अल्लाह ने नफ्स दिता है तो अकल नहीं दिता, उन्होंने तो भी हिसाब नहीं लेना क्योंकि उन्हें ख्वाहिश ही नहीं गुनाह की पैदा होगी। जिन्होंने अल्लाह ने नफ्स दिता है तो अकल नहीं दिता, उन्हें तो भी हिसाब नहीं लेना क्योंकि उसके कोल तो अकल ही नहीं, अल्लाह उन्हें दिता जिंदे नाल सोचता। इंसान को अल्लाह ने नफ्स दिता है कि वह ख्वाहिश पैदा करे अच्छी भी और बुरी भी, अकल दिता है कि वह बुराई की पहचान करे और अच्छाई की पहचान करे। सवा लाख उस्ताद भेजे जेडे पहचान करान के है अच्छा रहा ही ते है बुरा रहा, फिर इंसान को आजाद नहीं छोड़ दिता। बाकी किसी मखलूक नु अल्लाह आजाद नहीं छोड़िया, फरिश्ते गुनाह नहीं कर सकते, जानवर गुनाह नहीं कर सकते, इंसान गुनाह भी कर सकता है, नेकी भी कर सकता है, इनू इख्तियार दिता है, इख्तियार दे के नाले दस दिता है कि तू आजाद है
दिल कर दी ते नेकी कर ले, दिल कर दी ते बुराई कर ले, ये तेरे ते डिपेंड है। राह तेरे को मैं दसांगे, ऐ अच्छाई दा राह है, ऐ बुराई दा राह है, हुण तेरी मर्जी है कि तू किस राह ते चलना है। जे तू चल के साडे कोल पहुंच जाएगा फिर असीं तेरे नाल हिसाब करांगे। फरिश्ते को हिसाब नहीं होना, इंसान का हिसाब होना। क्यों सन आजाद की बात है? जानवर को अल्लाह बोली एक दी है, भैंस एक कब्बा है, वो एक ही बोली बोल सकता है, क्योंकि बोल ही नहीं सकता तो हिसाब को ला। सानू अल्लाह जबान दिती है, दिल कर दई ते गाला कट, दिल कर दई ते कुरान पढ़। मैं चेक करना है तू की कीता, अपने सन आजाद कीता ना, सन एक बोली देख नहीं खलिया, सन आजाद कीता, सन जबान दिती है मर्जी दी बोल, दिल कर दई ते झूठ बोल, दिल कर दई ते सच बोल। लेकिन ये दस्या झूठे ते लाना ते सच वाला निजात वाला, हुण तेरी मर्जी है, मन इस मर्जी इख्तियार। फिर इंसान दे उत्ते खालिक कायनात ने अपना तजिया पेश किया, फरमाया मैनु जमाने दी कसम, अल्लाह कुरान करीम दीयां 15 सूरतां ने जिहड़ियां कसम तो शुरू हुईयां उन्हें चेके वाल आस, मुझे जमाने की कसम है, मैनु जमाने दी कसम। मौला अली रज़ी अल्लाह तआला ने तफ़सीर में लिखा है, जब आप इस आयत को पढ़ते सन वल असर तो इंज नहीं सर पढ़ते, नाले तफ़सीर में एक और लफ्ज़ बोलते सन वल असर व नवाई बिद्दहर, मुझे जमाने और जमाने के उलट फेर की कसम। एक बड़ा अजीम जुमला है हजरत अली करम अल्लाह वजहुल करीम की तरफ, सरकार ने जमाने के उलट फेर की बात की थी। आप अहबाब सारे दिन रात इस चीज को गौर नाल तकदे हुए हो, कभी अदमे तवज्जो की वजह को गौर नहीं किया होना, जमाने के उलट फेर मुश्किल से जब तुम दुनिया से आए सो तो ये सूरत नहीं सी, ये सीरत नहीं सी, ये इख्तियार नहीं सी, तुम बचपना वेख्या उलट फेर होया, फिर तुम जवानी वेखी ये उलट फेर, इख्तियार वेख्या सीने में ताकत वेखी, जुबान में इस्तदलाल दी कुवत वेखी, तुसी मंतक फलसफा पढ़िया, लोगों ने अपनी गुफ्तगू नाल कायल किया, फिर तुहाडे ते बुढ़ापा आ गया, तुहाडे बेटे जवान हो गए, उन्होंने तुहाडे कोलों इख्तियार ले लिया, बाबा जी नमाज पढ़िया करो, तस्बीह ले लो, तुम उत्थे बह जाओ, तुहाडा हुण भाई तुम नाल काम कोई नहीं, छड्ड दिओ बैंक पहले साडा सारे वाले तो। फिर उस बंदे ने जिहड़ा बड़ा बा इख्तियार सी उह बेइख्तियार होया, उहदे सारे रंग वेखे, फिर उन्हें बचपन तो लैके बुढ़ापे तक सारी जिंदगी का तजिया किया कि यार मैं मेरी जिंदगी कितने उलट फेर आए, ये उलट फेर वो बाबा जिहड़ा बड़ा बा इख्तियार सी भी उलट फेरे ना, कि बाबा स्कूले जाता सी ते पैसे अपने कोलों लैंदा सी, अब्बा जी मैनूं दिओ, फिर बाबा जवान हो गया, फिर उहदे पुत्तर उहदे कोलों पैसे लैके स्कूल कॉलेज जांदे रहे, अब्बा जी मैनूं पैसे दिओ मैं स्कूल जाणा, फिर किता वक्त बदलिया है कि वो अब्बा बुढ़ा हो गया है, पुत्र जवान हो गया, नहीं हुण अब्बा पुत्रां कोलों मंगदा है कि पुत्र कुछ मैनूं पैसे दित्ते जावे, ये उलट फेर, ये उलट फेर है। अल्लाह इस नूं कुरान च बयान कीते ने, एक और मकाम ते तफसील नाल फरमाया वाला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, कभी असीं बंदे नूं खौफजदा करके आजमाने, कभी बंदे को रिज़क बड़ा दे के अल्लाह आजमा रहे, नक्स मिन अल अमवाल कभी उहदा रिज़क घटा के आजमा रहे, साडे कभी कणक ज्यादा हो जाती आजमाइश, अगर बिल्कुल मारी गई थी आजमाइश, अगर चावलों का रेट बद गया थे आजमाइश, अगर बिल्कुल घट गया थे आजमाइश, पते आए तो सजदे कितने कीते नहीं कि शुक्र है मेरा मुनाफा हो गया, तो जे घटिया है तो रोया कितना है, तो जे घटिया है तो तेरू राती कितनिया नींदर नहीं आई, ये आजमाइश वो खालक चेक चेक कर रहे हैं, वाला नबलू वरना को टेस्ट लगा है कि तू किसे की अमल कर रहा है, नक्स मिनल अमवाली वल अनफुस
कभी तेरी सेहत जवानी बड़ी मजबूत होती है, डॉक्टर तेरे क्लियर कर देते कि तेन कोई बीमारी नहीं, माशाला तू बहुत फिट है। कभी डॉक्टर ने तू की किया है, तेरे अंदर तो बीमारियां घर कर गई, की खाता रहा तू, तेरे खून का तजिया किया है, तेरे अंदर तो बड़िया बीमारियां, तू की जमाने का उलट फेरे, जवानी सेहत बीमारी खुशी गम हंसना रोना ये उलट फेर। एक बात याद रख, ये ऐसी हकीकत है जिदे नाल कोई पागल इतफाक ना करे तो ना करे, वरना हर साहिब शऊर इतफाक करता है कि जिंदगी इको जी किसी की भी नहीं गुजरी, मुमकिन ही नहीं कि जिंदगी को जी ये उलट फेर वादा घाटा होगा, बंदा अमीर हो जाता है फिर गरीब हो जाता है, बंदा सेहतमंद होता है बीमार हो जाता है, बीमार होता है फिर सेहतमंद हो जाता है। वो एक बड़ी हिकायत पड़ी है, सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने गुलाम अयाज ने कहा कि मैनू एक जुमला अंगूठी पर लिखवा दे कि जे मैं वेखा तो रोंदा पियावा तो मैं खुशी हो जाए, जे हसदा पियावा तो मैं वेखा तो मैं गमगीन हो जाऊ, एक जुमला लिखा दिया। उसने कहा जी ठीक है लियाओ, वो खताब को गया और उसने वो उत्ते एक जुमला लिखवाया सुल्तान महमूद को दिता कि लो सर। उसने वेख्या तो उन्हें वेख्या लिखिया कि ये वक्त नहीं रहेगा, उसने जो गम की हालत वेखना बड़ा गमगीन होना तो उस वेखना तो उत्ते लिखा होना कि ये वक्त नहीं रहेगा, तो उस खुश हो जाना भाई चलो यार इसको रहना तो नहीं, तो जो उस हसदिया पे आना तो उस वेखना तो रो पाना भी एड्डी खुशी मिली है लेकिन इस रहना नहीं। सो भाइयो असल क्या है, असल यह है कि असी सारे आजमाइश में असी सारे आजमाइश में जितने भी हैं जिस जिस मकाम पर सानू बनाने वाले ने रखे खालक ने रखे उसने सानू आजमाया, असी सारे आजमाइश में अगर मेरे को दौलत है तो खालक की तकसीम है, मैं ज्यादा भी दस लेकिन आजमा रहा है कि तेरे ना गली में दो घर सन जिन्होंने मैं ही थोड़ा दिता है, तेन ज्यादा दिता सी लेकिन तेरी गली में दो घर सन जिन्होंने मैं थोड़ा दिता सी, हूँ तेन वेखना भी तू अपने खाने चुनी उन्होंने भी दिता है या नहीं दिता, दिता तो खालक नहीं है, वो ज्यादा भी तेन अल्लाह दिता है उन्होंने थोड़ा भी अल्लाह की मर्जी, लेकिन चैकिंग होंगी भी है तो मेरी भी अगर तो मैं उसके नाल शेयर कर लिया वो राजी है क्योंकि उसने आजमाना है, चाहता तो सारे ने खोजा दे छड़ता, जरा रब चाहता तो सारे ने खोजा दे छड़ता, उन्हें एक हर चीज किसी ने भी नहीं दी, सूरत इको जी नहीं दी, सीरत इको जी नहीं दी, उन्हें लंगर इको जहा नहीं लिखा, लंगर मेरा रब लिखता है किसान कितना लंगर मिलना है जितना खाना मिलना है लिखे, मेहनत की है तो कोई गल ही नहीं जी, मैं मेहनत बड़ी की है तो मैंने जब मिले नहीं तो सीरी मेहनत बाली कर दे पर कणक तुम बाली ले जाते, ये मेहनत की गल नहीं, वल्लाहु यबसुतु रिज़्क लिमन यशा, अल्लाह फरमाता है रिज़्क तो मैं जिन्हों चाहवा जितना उतना दे, मेहनत की है कोई नहीं गल, पढ़े लिखे अनपढ़ा दे मुलाजिम होते सियाने कमलिया के काम करते पे वेखे, तो ये उसकी अपनी तकसीम है, ये मेहनत की गल कोई नहीं, मेहनत बड़ी लोग करते करनी चाहिए, मेहनत अच्छी चीज है, राधी हो जाए तो दे छड़ता है लेकिन रिस्क सिर्फ मेहनत से नहीं, ये उसकी अता है, रिस्क अताए इलाही है और जिन्हों जितना ज्यादा मिले है उतनी आजमाइश ज्यादा है। देखो असि सुबह उठने असी सारे जोड़ी करने आए हैं, जरा मजदूर है उस भी इंज की है कि मैनू अज की रोटी चाहिए, जरा मुलाजम है उस भी इंज किया है थोड़ी सी करने मालिक साढ़े हिस्से की रोटी दे तकसीम है वह पा लगे चोली किसी की बड़ा पा छड़ किसी की थोड़ा पा छड़ फिर पा के वह भी हमें करता की जे तो जोली कर लीए ना इंज बिच पै गया तो इंज कर लीए वो कोई इन्ना वेखे तो ना ये चू लै जिंदी
प्लेट जो लोग खाना खाते हो गरीब गुरबा जे कदी ओहदे नाल रिंज हो जाए ना तो रिश्ता तंग करना चाहे तो फिर रिपोर्ट यह पेश होंगी है कि इलाही यह कला नहीं खाता ये कुछ पांच सात होर बंदे भी खाते ने जो इनका रुकिया तो उन्होंने भी रुक जाए फिर उन्होंने वजह तो साडा भी चलता रह जाए ठीक है फिर चलता रहन दो जो उन्होंने भी देता है तो फिर इनका चलता रहन दो क्योंकि कले का नहीं रुकना फिर दूजिया का भी रुक जाए सो अजीत दोस्तों जमाने में उलट फेर हों असी अज जवान हाँ सेहतमंद हाँ बैठे हाँ साढ़े तो यह वेला हमेशा नहीं ला इस वेले गनीमत समझो अल्लाह फरमाने वाला मुझे जमाने की कसम है इन्नल इंसान लफी खुश इंसान घाटे बेचे इसका की मतलब है इंसान घाटे में असी तो आने अभी बड़े मुनाफे में जा रहे हैं तो घाटे में मतलब यह है कि साड़ी उम्र रोज घट जाती है साड़ी उम्र जी अभी लेके आए हैं वो रोजाना के हिसाब से घट रही है एक सा अभी जो ले रहे हैं वो दोबारा नहीं आना वो घट गया है तो एक मुराद इस इंसान की उम्र मुसलसल घाटे में हाँ इल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात इल्ला नाल अल्लाह ने इस इसना कर दिता अलग कर दिता कि हाँ वो लोग घाटे में नहीं जेड़े लोग ईमान भी लाए और आमाले सहले किए जिन्होंने अमल सहले कर ले अपने रब को राजी करने वाली जिंदगी गुजार ली घाटे वाले नहीं बाकी सब घाटे वाले सानू सोचना चाहिए कि असी घाटे वाले इंसान बनांगे या वो लोग जिन्हों अल्लाह ने मुस्तस्ना कर दिता है कि यह घाटे वाले बन कौन घाटे वाले बने इल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात वतवासौ बिलहक वतवासौ बिस्सब्र इन्हों खालक ने अलग कर दिता है कि भाई बाकी घाटे वाले ने यह घाटे वाले नहीं त्रै निशानियां ने उन्हां बंदियां दियां जिहड़े घाटे वाले नहीं नंबर एक ईमान नंबर दो आमाले साले और नंबर तीन सबर त्रै चीजा जिस बंदे विच पाईया गईया ने वो घाटे वालिया विच ने ईमान अमल साले और सबर जिस बंदे ने यह तीन चीजा इख्तियार कीतिया ने वो घाटे तो बच गए सो भाईओ असी रमजान शरीफ के पाक माहौल विच इस वक्त माशाल्लाह अलहमदुलिल्लाह तो शायद लोग समझते हैं कि रोजा जिस्मानी ताकत न रखा जाता है गलत है रोजा जिस्मानी ताकत मादी चीज है असल चीज है रोजा रखा जाता है ईमानी ताकत ईमान जितना मजबूत होवे उतना रोजे की पंजाबी चाहिए रोजा लगता है जिन्ना रोजा लगे उतना स्वाद बाला आता है जो अंदर ईमान हो मैं अगे भी तुम दसिया कि मैं अल्लाह जानता है दिलों के भेद इन्ना अली मुमिला सदूर रब दिलों के भेद जानता है मैं इस वास्ते नहीं दसता कि मैं बड़ा इबादत गुजार हाँ इसको नहीं दसता तरकीब देने वास्ते दस रहा कि मैं छे सत साल तो शुगर का मरीज हाँ तुम्हें पता है शुगर के मरीज को बड़ी भुख लगती है या दूजा ना ज्यादा लगती है लेकिन अलहमदुल्ला मैं एक रोजा भी नहीं कोई प्रॉब्लम बढ़ जाए जिस तरह आम लोगों को हो जाती है तो मैं रोजा रखना बिल्कुल मैं थोड़े सामने हाँ मैं ठीक ठाक हाँ ईमान ना रोजा रखे बंद भुख बड़ी लगती है साडा भूखे तो बगैर गुजारा नहीं होता साडा सिगरेट तो बगैर गुजारा नहीं होता चाह की बड़ी आदत है जी मेरा जिसम सुटने लग पाता है भाजी ये सारे बहाने ने असल अंदर ईमान कमजोर है रोजा ईमान ना रखा जाता है मैं वो जट भी वेखे जेडे कणक भी बढ़ते सन तो रोजे भी रखते सन वो ईमान वाले लोग कबर में चले गए मैं उन्होंने वेख्या होना कि वह रोजे भी रखते सन और कणक भी बढ़ते सन कणक बढ़नी रोजा रख अल्लाह पाक उन्होंने तौफीक और हिम्मत देता से वो साढ़े ज्यादा ताकतवर होते सो अजीजों और साथियों आप सब अहबाब आजमाइश में रमजान शरीफ का महीना
अल्लाह नू राजी करन दा महीना। अगे पीछे ऐसी भजदे हुंदे आ किसान इन्ना रोटी जाए ते जे गवर्नमेंट आप आखे बहुआ खोलिया इन्ना रो आ जाओ ले लो इन्ना रो दा मतलब इस्लाही तौर ते अगले तारे छड़ देने आ अगलिया ते लकीर मारो ते पीछे नवी सुननी लग पगला अगे पीछे ऐसी यार ने अल्लाह सुनिया माफी दे छड़ मर्जी हो ते देवे नहीं ते ना देवे बंद ते है ना किसे लेकिन रमजान उस खुद ऐलान किया है जिन्हें लैनी जी आ जाओ मैं माफी देनी ਤੋਂ ਜੋ ਐਨਆਰਓ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂ ਲੋ ਜਾ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਚ ਐਨਆਰਓ ਲੈਂਦੇ ਲੈ ਲੋ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੇ ਢੇਰ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਸਾਲ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲੈ ਤੋ ਜੇ ਖਾਲਕ ਮਾਫੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਭਾਈ ਜਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਘਰ ਤੇ ਜਾਓ ਤੇ ਘਰ ਬੈਠੋ ਤੇ ਸਹੀ ਉਹਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਮੰਗੋ ਤੇ ਸਹੀ ਉਹ ਮਾਫੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਇਲਾਮ ਹਾਲ ਮੈਂ ਮੁਸਤਗਫਿਰ ਹੈ ਕੋਈ ਤੌਬਾ ਕਰਨਾ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਕੋਈ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣਾ ਚਾਹੇ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਾਂ तो सानू चाहिए अपने खालिक की बारगाह जाके माफी मांग ली मालिक ऐसी बड़े गुनाह किए साढ़े को बड़ी गलतियां हुई सानू माफ कर साढ़े नाराजी हो कभी कल्या बह के जिंदगी एक बारी भी ऐसा होया हो थोड़ा एक्सपीरियंस हो तजर्बा हो जो बच्चा होता है ना मां दे पेट विच असी सारे आए हैं उस जगह तो मां दा पेट साडे सारे वास्ते ऐसी असी उत्थों ही आए हैं जदू बंदा उत्थे होंदा है ना तो सूफी आंदे ने उत्थे उस नूं दस्या जाएगा कि एक तेरी मां है जिहड़ी तैनूं गिज़ा दे रही है उह तेरे नाल बड़ी मुहब्बत करदी है उस बंदे आखना यार ओह जे मेरे नाल एड्डी मुहब्बत करदी है मैनू रोटी नहीं देती है मेरा सर्दी गर्मी का सारा ख्याल रखती है तो मेरी नजर क्यों नहीं आती मैं दिसदी क्यों नहीं मां मेरी तो फिर उस दसिया जाएगा कि थोड़ी देर इंतजार कर जब इस दुनिया को अगा जाएगा फिर तेन नजर आएगी फिर जो विलादत होंगी है ना तो जोड़ी चाहता है शूर की अख खुल है तो सब तो पहला जो लफ्ज बोलता है वह मां है इसे तरह असि हूं इतने जिम्मे मां के पेट सानू यह दसिया जा रहा है कि तुम एक रोटी देने वाला है तुम एक पैदा करने वाला है वो थोड़े ना बड़ी मुहब्बत करता है लेकिन असं आने यार वो सन नजर क्यों नहीं आता वह सन महसूस क्यों नहीं भाई वो फरमा है अई नमा तबल्लू फसम्मा वजहुल्ला जिम्मे बच्चे के चार चुफेरे मां होती है इन्हें तेरे चार चुफेरे मैं है मदया मैं महसूस तो कर मैं महसूस तो कर वहू अम्मा आखो मैं थोड़े नाल अल्लाह फरमाना मैं महसूस तो कर मैं तेरे नाल वफी अनफुस को अफला तुम सिरू मैं थोड़े अंदर हाँ मैं वेंदे क्यों नहीं नहनु अक्रब इलैहि मिन हब्लिल वरीद मैं तो तेरी शारफ भी ज्यादा तेरे करीब हाँ मैं पहचानता क्यों नहीं गौर क्यों मैं करता कि कौन है जिहड़ा मैनू सांस लैण दे उत्ते कादर कर दिता गया कौन है जिसने मैनू इन्ना मुकम्मल बनाया कौन है जिसने मैनू एडा हसीन बनाया कोई तो है कायनात हादसा ते नहीं इंसान हादसा की तौर ते वजूद च नहीं ना हादसे ते सोने नहीं होते हजरत मुहतरम एक किसे तरतीब वाले ने सानू तरतीब दिता है और सन आजमा रहा है लिहाजा इस दुनिया च निकलन तो पहले उस निकले हुए फरामीन नु याद करो और उस दे सामने हाजिर होने की तैयारी करो क्योंकि असा पेश होना है असा पेश होना है एक वक्त आना जो तुम अपने अल्लाह के सामने खड़े होना है और अल्लाह फरमा दे वाले मन खाफ मकाम रब्बी वनह नफ्स अनिल हवा फइनल जन्नत हियल मावा जरा इस वजह तो दिल च खौफ महसूस कर गया ना कि मैं अपने खालिक के सामने खलौना है अल्लाह फरमाते मैं इस खौफ तेनों जन्नत दे छड़ दे
कि तेनो डर ते आया ना मैं सामने खड़ा हूं। सो अजीजो और साथियों, अल्लाह करीम साढ़े तेरा दी हो गया है। हजरत उमर नू मस्जिद नबवी फजर की नमाज दे वक्त नमाज की हालत खंजर नाल जख्मी किया। जदों आप गिर गए उठा के घर लिया गया, उन्होंने बेटे अब्दुल्ला की गोद में उन्होंने सर सी दाड़ी उन्होंने सफेद सी हजरत उमर, तो फरमाते हैं बेटा मैनू गोद चू जमीन ते रख। बाबा क्यों? फरमाया मेरी दाढ़ी खाक ना लगे तो शायद मेरे खालिक को इस बूढ़े ते रहम आ जाए तो मैं माफ कर दे। ये वड्डियां हस्तियां ने, ये वड्डे लोग है जिन्हां साईं दस गिन तेरियां नेकियां आसमान दे तारियां दे बराबर ना। उन्हां दा ये हाल सी चवांदे सन शायद उस खालिक को इस बूढ़े ते रहम आ जाए। भाई उह साडे कोल है की असी ते नेकियां वाले पल्ले ही खाली रखे, फिस्को फजूर और गुनाहों में भरी हुई जिंदगी गुजार के जा रहे हैं, फिर नहीं करते साडे कोल की। मौलानी सरकार कंजुल उमाल के अंदर बड़ी मारूफ हदीस है, कब्रस्तान तो गुजरे तो अल्लाह वाले से आपने फरमाया कब्रां वाले हो की बनया है? अल्लाह हू अकबर। कब्रां वाले आख्या या अली पिछलियां दा की बनया? फरमाया मौला अली सरकार ने फरमाया तुहाड़ियां बीवियां दा निकाह कर लै, तुहाडे घरां विच कुछ होर बंदे वसदे, तुहाडी जायदाद तकसीम हो गई, तुहाडे बच्चे गलियां विच फिरदे, तुहानूं याद कोई नहीं करदा, ये पिछां हालत है। अगां की हालत? उन्हां कहा या अली जिहड़ा हत्थां नाल दे आए सां उहदा सवाब लै रहे हां, जिहड़ा छड्ड आए सां उहदा हिसाब दे रहे हां। सानू यकीन क्यों नहीं आता कि एक वक्त आना है इवें बंदियां साडा फातिहा पढ़दियां पढ़दियां कौन फौत होया? फलाने पीर साहब, फलाने चौधरी साहब, फलाने भट्टी साहब, फलाने करण साहब, फलाने तारण साहब, फलाने अजरा साहब, वो जी फौत हो गए, उन्होंने फातिहा पढ़िया, खत्म पढ़ो। कुछ होर बंदे खत्म पढ़ाने वाले आ जाएंगे, कुछ होर खत्म पढ़ने वाले आ जाएंगे, कुछ दुआ करने वाले आ जाएंगे, असीं चले जावांगे। ये मट्टी साडा असल वतन है, इसनों क्यों भुल जाने? असीं क्यों इसनों तुसीं याद नहीं करते? मस्जिद खाली, मसाजिद खाली, हालांकि रमजान शरीफ खाली, रोजेदारां दी कमी, कोई हुरमत रमजान नहीं। किसी जगह पर जाओ हर जगह पर खुला खाण पीन हर जगह पर चल रहा है, कोई हुरमत रमजान नहीं, कोई कुछ नहीं। साढ़े को ईमान कमजोर हो गए, ईमान साढ़े कमजोर हो गए, निकली तरफ दिल मायल नहीं होता। भाई जी आओ तौबा कर लो, जब असं तौबा करने ना असं तौबा करने मैं जदों पढ़िया तो मैं दिमाग इन्नी देर एक गल ही ना हो गई। यह भी होता है जदों असीं तौबा करने तो अल्लाह फरिश्तियां फरमाते हैं पहले आसमान नूं चिरागां नाल सजा दिया, या अल्लाह अज इस खुशी चिरागां करिए, तो अल्लाह फरमाते हैं एक बंदे ने गुनाह छड्डे ने तो मेरे नाल सुलोक कर लिया, इस खुशी चिरागां करो कि मेरे एक बंदे ने आज गुनाह में तौबा कर ली और मेरे नाल सुलह कर ली। बड़ा मारूफ वाकया है, एक बुजुर्ग था वो बाजार में खड़े सन, बाजार में रो रहे सन। किसी पूछा बाबा जी क्यों रो रहे हो? फरमान लगे बाजार वालों ने अल्लाह की सुलह करानी है तो हो ही नहीं, फिर रोंदा पे। बाबा जी फिर क्यों नहीं हुई? तो आख्या भाई अल्लाह सुलह करना चाहता है, बाजार वाले नहीं करते। कुछ दिन लगे बाबा जी कब्रस्तान खलो के रोन पे, बंदा लंघिया उस आख्या बाबा जी इतने क्यों रोंदे पे?
मैं क्या कबरां ले आंदी ते अल्लाह दी सुलह करानी है, होई नहीं इस तू रोंदा पे। बाबा जी क्यों नहीं हुई? फरमाया उन्हें कबरां वाले मनते नहीं सुलह च, हुण ओह नहीं मनते। तो भैया हुण साडे कोल टाइम है सुलह दा, जी कर सकदे हो जे ज़हन बन जाए तो हुण वेला है, कर लो सुलह अपने रब नाल। कम अज़ कम नमाजी ते होवो यार, नमाजी होवो, मेहरबानी करो। सन नमाजी होना चाहिए, संसार नमाजी होना चाहिए। बह जाओ ते चार बंदे बह जाओ भाई, नमाज हाथ बन के पढ़नी चाहिए या छड़ के पढ़नी चाहिए? उस वेले त्रै मांगा हो जानी, उठ के पढ़ने चाहिए। इस झगड़े ते असी सारा दिन लगा सकते हैं कि बननी हाथ बन के छाई पढ़नी चाहिए या छड़ के पढ़नी चाहिए, लेकिन पढ़नी पढ़नी। तो मैं एक बार एक जगह शिया सुनिया की लड़ाई हो गई, मसीत शिया आख्या मसीत साड़ी है, सुनिया आख्या साड़ी, वो दोवे घर की साढ़े नाल मुहब्बत आई। उन्हें आख्या जेड़ा शाह हुई फैसला कर दे, असं मंजूर कर लें वो मसीत की ला दी। अभी उत्तर गए हैं, अल्लाह ताला उन्हां दे गरीब रहमत करे। हाजी इकबाल माणे का साहब एक साढ़े इलाके दे, वो भी मेरे नाल सी। असीं फैसला करन तुर गए भी मसीत किन्ना दी देना। वो साडा फैसला होना जे दोवां घरां मन्निया है बरकरार ने। असीं उत्थे बैठे फैसला करन लगे, फिर मस्जिद सारी फुल हो गई, इन्ने बंदे जनाब जुतियां ताई लोग खलोते, फैसला की होना है अज मस्जिद बनी दी पई। एक बुढ़ा पुराना जहा बैठा है, उसने कहा शाह जी पंड छड़िया है, तेन अंधे छड़िया जिम्मे जिम्मे आंधे हैं, उन मैं तुमने गल दस की? उसने कहा या की इंज आए तो या अज वंडन लगे आए ने, ना होना कोई बंडते हो इन्ना, अरे दोवें घर आंदे कोई नहीं, वंडन लगे आए कि तेजी आ गया वंड दौ, और कि मुसीबत भरी बैठे पढ़न लगे कोई ना। तो भाई असल तो यह बरेनी तो पढ़न लगे चाहिए, पढ़न वाले अस मस्जिद नहीं जाते, मस्जिद की तरफ यार चलो नमाज पढ़ी चलो नमाज। तो ये भाई फकीर की तरफ होते दावा दे कि सारे भाई कोशिश करो अल्लाह की बार गया करो, सोने रब नाल अपनी छुड़ो, गुनाहों भरी जिंदगी तरक कर दो और अपने रब न राजी करने वाले अमल कर लो। अल्लाह मेरे ते और आप सब से राजी हो जाए और माली।